7000 में क्या ही फोन बना दिया, क्योंकि इसमें कैमरा, बैटरी, परफॉर्मेंस सब कुछ तगड़ा मिलता है। ये फोन में आपको 7000 mAh की बैटरी नहीं बैटरा मिलता है, जो 3 दिन तक इजिली चल जाएगी। और साथ ही में 6.88 इंच की HD प्लस 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले मिलती है। और प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 और साथ ही में IP64 वाटर रेजिस्टेंट, तो उसे भी ये इजिली चल जाएगा। साथ ही में 50 मेगापिक्सल का क्वाड पिक्सल कैमरा, मेगापिक्सल का डॉल्बी एटमॉस स्टीरियो स्पीकर। और बात रही परफॉर्मेंस की, तो इसमें मिलता है MediaTek Helio G81 एक्सट्रीम चिपसेट, मतलब आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस मिल जाएगी। और 12 GB रैम बूस्ट के साथ आने वाला ये फोन Moto G06